तोबा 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 सारा मुंह खराब कर दिया। तोबा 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 सारा मुंह खराब कर दिया। अरे खराब है क्या? ये नल नहीं है, नल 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 नहीं है। मैं तो कह रहा हूँ यार, नयापुर जाने के लिए कैसे जाना पड़ेगा? यहाँ से चल ये जाओ, तोरसा को रोड दिख रहा है नयापुर। अच्छा, नीचे उधर से कितना पा के पूरा आप साफ करा लो। क्या हो गया है? पूरा रखाओ एनकाउंटर। यार आकाशवाणी जाना, आकाशवाणी तो कैसे जाना पड़ेगा? यहाँ से कितना दूर है? पूरा नाक आ गया। मैं ऐसे कह रहा हूँ मुझे नयापुर जाना है यार, जयपुर के लिए। किधर होकर निकलना पड़ेगा? नयापुर इधर से निकल जाओ ना। कितना कितना पड़ेगा? तोबा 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 तोबा। जान पर जाऊंगा। अरे पूरा सीधा हाथ में आगे में। हाँ नयापुर जाने के लिए देखो अब मैं क्या करूं। इधर जाना, किधर जाना पड़ेगा? साले हाँ? बस तो नया पूरा है ना? ये नया वाला कोई बना जो नया वाला ही साले पूरा हाथ में आ गया। किधर बस छीका सेड़ आ गया पूरा हाथ में यार। मेरे को उसका करो आज कपड़ों को बोलेंगे अभी। अरे भैया तो क्यों मेरे को साले साले मजाक बना कर मजाक करो, शैम्पू शैम्पू मजाक कर रहे हैं, मजाक करो। अरे नहीं है